लोकेशन चेक करता हूँ। थैंक यू बोलना चाहता हूँ मेरा अपना बेबी को भी, बिकॉज इसने धोखा नहीं दिया रहा। भगता है गाइस ये। तो है गाइस, फिर से स्वागत है आप सभी का आज का न्यू ब्लॉग में। इस ब्लॉग का शुरुआत मेरा होम टाउन से यानी कि मेरा घर से हो रहा है गाइस। और आप लोग को कैसा लगा नेपाल का टूर कमेंट में ज़रूर बताना। डे 1, डे 2, डे 3 3 दिन हम लोग रहा नेपाल पर, और उसके बाद में हम लोग अभी घर पर ब्लॉग शूट कर रहे हैं गाइस। और जस्ट थैंक यू बोलना चाहता हूँ मेरा अपना बेबी को भी, बिकॉज इसने धोखा नहीं दिया रास्ता में, है ना। काफ़ी अच्छा चला, बस इसका चेन इस पॉकेट चला गया था, वो मुझे चेंज करना पड़ा। तो सब कुछ ठीक ठाक ही गया मेरा नेपाल टूर। और अभी मैं फ़िलहाल निकालने वाला हूँ, तो कंटेंट भी निकालना पड़ेगा ना। फिर जब तक हम लोग रास्ता में नहीं निकलेंगे, है ना, बाहर नहीं निकलेंगे, फिर तब तक तो हम लोग कुछ कर नहीं सकेगा। तो इसलिए मैं कंटेंट के लिए अभी बाहर जा रहा हूँ। दूसरा चीज़, आज मैं सोच रहा हूँ अपना बेबी को एग्जॉस्ट लगाने का ट्राई करूँगा। तो देखता हूँ गाइस क्या होगा वो, उसके लिए आप लोग भी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। और यहाँ पर देख सकते हो ये मेरा पीछे पीछे आता है। आजा आजा, ये आजा, देखो देखो देखो, भगता है गाइस ये। जा कर जा कर जा कर जा, मैं बाहर जा रहा हूँ भाई, देखो ना। तो चलो गाइस, थोड़ा मस्ती होता है इसके साथ कभी कभी। अभी मैं जा रहा हूँ बाहर घूमने के लिए गाइस। इसको मस्ती देखो। और गाइस ऐसे प्यार सपोर्ट बनाए रखिए मुझे आने वाला दिन में। और प्लानिंग है मेरे पास, है ना। अभी कुछ नहीं है मेरे पास, फाइनेंशियल प्रॉब्लम, बहुत ही दिक्कत चल रहा है, सब कुछ प्रॉब्लम है मेरे पास। फिर भी आप लोग के लिए मैं घूमने जा रहा हूँ, दिखा रहा हूँ, ब्लॉग कर रहा हूँ बैक टू बैक। तो वही है, आप लोग ऐसे प्यार और सपोर्ट बनाए रखिए। और आप लोग ऐसा मत बोला करो, कोई लोग होता है ना, क्या क्या बोलते रहता है, ऐसा ब्लॉग बनाता है, चलता भी नहीं है, 40-50 व्यूज़ आता है बोलता है। तो इतना में भी मैं खुश हूँ भाई, ऐसा कमेंट मत करो, ऐसा मत बोलो, क्योंकि मुझे अच्छा लगता है ना। 40-50 व्यूज़ में आप घूमने चलो जाओ तो नेपाल टूर इजी है, उतना दूर जाना घूमना इजी है क्या, है ना। फिर भी मैं कर रहा हूँ, मुझे अच्छा लगता है, तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आप लोग ऐसा मत बोलो, सब चीज़ मैं झेलते आया हूँ, पता है। मैं अभी तक कुछ भी नहीं बोला हूँ, लेकिन अभी टू मच हो गया गाइस, टू मच हो गया। नहीं तो मैं आज भी ये बारे में नहीं बोलता, तो आज मुझे बोलना ही पड़ा, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा हो गया, लोग बहुत ही ज़्यादा बोलने लगा है ना, इसलिए मैंने आज बोला। और गाइस जब तक मैं एग्जॉस्ट नहीं लूँगा, है ना, या तो दूर में राइड में नहीं निकलूँगा, तब तक मैं रॉ साउंड ही छोड़ दूँगा। बिकॉज अभी मैं न्यू एग्जॉस्ट तो अफोर्ड नहीं कर पाऊँगा, लेकिन इसका जो रॉ साउंड है ना, वो भी काफ़ी मस्त है। तो मैं उसी को आज आप लोग को सुनाने वाला हूँ। और कंटिन्यू ब्लॉग में जितना हो सके लोकल घर में, घर अपना एरिया में रहने तक ठीक है ये, ठीक है। तो इससे बाहर जाऊंगा तो फिर मैं ये एग्जॉस्ट डाल दूंगा। और नेपाल टूर में मुझे सब कुछ मेरे लिए न्यू था, है ना, न्यू जगह, न्यू आदमी, न्यू पीपल, है ना, सब कुछ नया था मेरे लिए। बहुत ही न्यू एक्सपीरियंस हुआ, काफ़ी अच्छा लगा नेपाल टूर। और आप लोग ऐसा प्यार सपोर्ट बनाए रखिए, है ना। तो हम लोग प्लानिंग करेंगे दूर दूर घूमने का, बस आप लोग सपोर्ट प्यार बनाए रखो। मैं जो कंट्रीज़ गया हूँ ना, मैं उसका अब फ्लैग यहाँ पर लगाऊंगा कहीं पर देखकर, है ना। जैसे कि भूटान हुआ, भूटान भी गया हूँ मैं, तो नेपाल भी गया हूँ, तो सब कंट्री का मैं फ्लैग लगाऊंगा, जिससे पता चले लोगों को कि मैं 2 कंट्री विजिट किया हूँ, है ना। और आने वाला दिन में कौन कौन कंट्री जाऊँगा उसका मैं एक एक करके लगाऊँगा गाइस। तो वो कब होगा वो तो अभी प्लानिंग नहीं है, ठीक है, तो बाद में मैं देखूँगा वो सब। तो अभी मैं यहाँ पर बाइक दुकान भी पहुँच चुका हूँ, और यहाँ पर मुझे ये एग्जॉस्ट खोल देना है गाइस। इसका रॉ साउंड छोड़ दूँगा मैं 2-3 दिन, कितना दिन होगा अभी। हेलो ब्रदर। अँ राम्रै। ए यसको त्यो यो खोलिदिनु पऱ्यो साइलेन्सर। होइन यो नै छोडिदिन्छु 2-3 दिन, ल 2-3 दिन यो नै छोडिदिनु पऱ्यो। एग्जॉस्ट छैन त नि, छ। लो चलो गाइस, इसका काम शुरू करते हैं अभी। ये
अभी चलो एग्जॉस्ट खोल चुका है, यहाँ पर देखो। तपाईँकोमा त छैन नि? एकछिन त्यही होस् कि म उयसमा राख्छु, झोला ल्याएको छु, झोलामा लगाइदिन्छु। चलो एक बार सुनाता हूँ यहाँ पर साउन्ड। आवाज़ सुना गाइस, कैसा लग रहा है? चलो ऐसे ही छोड़ देता हूँ अभी। चलो अभी मैंने एग्जॉस्ट को पीछे में रख दिया। अभी मैं जा रहा हूँ घूमते घूमते, क्या होगा क्या नहीं होगा देखो गाइस। और ब्लॉग में थोड़ा साउंड है तो मज़ा का आता है ना, देखने में भी मज़ा आता है। चलो मेरा आवाज़ से भी साउंड का आवाज़ ज़्यादा आ रहा होगा अभी। ओ भाई साउंड तो रॉ साउंड है गाइस ये, लेकिन ठीक है। बाहर का ही फ्यूल लगा लेता हूँ, कल क्या होगा वो मैं देखूँगा अभी। इमरजेंसी में लगाना पड़ेगा। चलो आज थोड़ा अरेंज कर लेता हूँ 1 लीटर से, ज़्यादा दूर भी नहीं जाना है और कल भूटान जाऊँगा फिर। चलो गाइस निकलता हूँ अभी। कुछ रिएक्शन वीडियो मिला तो सही है, नहीं तो ऐसे आज ब्लॉग बना लेता हूँ अपना जगह का भी। काफ़ी दिन हो गया ब्लॉग ही शूट नहीं कर रहा हूँ मैं अच्छे से। चलो लोग देखता है लेकिन पीछे मुड़ कर देखता है अगर साउंड ऐसा आया तो। इसका एग्जॉस्ट निकाल दिया था, रॉ साउंड रखा था मैंने, लगभग 2 दिन खाली रखा तो वो मैं ऑलरेडी निकाल दिया। बिकॉज इतना ख़तरनाक रॉ साउंड है इसका, तो मैं इसका साउंड ना सह नहीं सका, खुद में एग्जॉस्ट नहीं कर सका, तो इसलिए मैंने उस टाइम निकाल दिया था साउंड, फिर लगा दिया। वैसा सीन हुआ था। तो अभी देखता हूँ कितना दिन रख सकता हूँ मैं। तो अगर ये वाला साउंड रहेगा ना गाइस, सबको पता चलेगा मैं घर आया बोल के। अल्लाह होगा अल्लाह, इतना ख़तरनाक साउंड है। बाइक का वाइब फील होता है ये साउंड से। यार रिएक्शन चेक करता जब मैं घर में पहुंच चुका हूं और इसका जो साउंड है ना गाइस, रॉ साउंड है ना, एकदम खतरनाक है। और ये साउंड शायद मैं ज़्यादा दिन नहीं रख पाऊंगा बिकॉज इतना ख़तरनाक साउंड है। मैं दूसरा को तो क्या बताऊं, खुद मैं ही अब एडजस्ट नहीं कर सकता हूँ, इतना साउंड झेल नहीं पाऊंगा। तो देखता हूँ गाइस कितना दिन रख सकता हूँ, वो बात में देखते हैं गाइस। कुछ लुक इस तरह हुआ है, अभी एग्जॉस्ट निकल दिया पूरा। और यहाँ पर देख सकते हो मेरा भाई अभी घर में बैठ रहे हैं, ये हमेशा घर में रहता है। तो चलो अभी घर में रूम का काम भी काफ़ी बिगड़ा हुआ है, वो भी साफ़ सफाई करना है, वीडियो एडिटिंग करने का काफ़ी सारा काम बाकी है। तो आज का ब्लॉग को यहीं पर एंड करते हैं, हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक आप लोग खुश रहो, मस्त रहो गाइस, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय बाय।